علی ابن ابی طالب
امیر المومنین صلو الصلاة والسلام على سيد جلیلۃ المخدومۃ المظلومہ جدہ دی آئے لدھی دی رہی آئے محمد دی دی بسم اللہ کریم اللہ تعالیٰ سلامت رکھے آج 28 صفر ہے ایک جملہ پڑھنا ہے زیادہ نہیں شیعہ رویہ دائی قبر محمد زہرہ دھنی ہوئی ہے اتنا رنی ہے تاوی سے قبر تر ہو گیا قبر گوہانا لاغیا دی آئی بابا تند با تماچے جلے دی رہی بسم اللہ کرم اللہ تعالیٰ سلامت رکھے بابا جن باد مسلمان میری بسریاں دروڑ چھوڑیاں میرا موسن مارا گیا بابا میا دیا آس تو اٹھی کھڑو گا شیعہ میں معاف کریا ہے اس ممبر دے سامنے زہرا 4 گھنٹے کھڑی رہی کہیں نہیں آنکھیا تھا کہ گئی ہیں بیوان کافی دیر تو بعد ایک بندہ آدھا ہے کیوں آئی ہیں اے رو کیا دیئے پیوں دا حق منگڑ آئی آج اے ممبر تھے بیٹھا ہے شیعہ جھنک دے کیا دائے زہرہ مسئلے تو بھول گئی ہیں بسم اللہ کرم میں لکھ بریان میں نیاز مانگا میں بسم اللہ گھرا کھڑی رہی ہے ڈیڑی رہی ہے لوٹے ڈی رہی ہے بسم اللہ گھرا اللہ دنو سلامت رکھے جڑے ممبر تے بیٹھے آئے ہس دے رہے آئے زہرا رو دی رہی ہے ہر بندے کو لو گواہ بزرگوں نہیں منگے بہندے اے آمی بھی نائی محمد دی دی جس دی طہارت دی گواہی کریم خالق نے قرآن جن دی او جام برالے ہو زہرہ ایتا پڑھ دی رہی ہے زہرہ جو پھلی دی رہی ہے یہ آدھائے بسم اللہ کرم میں لکھواری آدھائے اللہ تنو سلامت رکھے یاد ہے کوئی گواہ نہیں دے بی بی حسن نو پیش کی دا ہے دائیاں گواہی دیتی ہے علی جیسے امام گواہی دیتی ہے اور جام پورا لے اور سارے دھٹلائے گئے یاد ہے کوئی پیو دا لکھی آئی دے بی بی سنر پیش کی دی ہے سر ریزہ ریزہ کر جھوڑی ہے حسن چڑا لگ گئے نا دائیاں چڑا لگ گئی ہے نا اس کو جو لکھنا شروع کی دا ہے اس ویلے زہراد وین آئے نا رو گیا دیئے میرے پتر مارے گئے اور میری نب ویسی میری زینب بازار نہ رولائے نا نیدر رولد بسم اللہ میں لکھ باری ہوں میں بسم اللہ کروں میں لکھواری آدھا میں بسم اللہ گرہا بس اگلا جملہ سن میں لکھواری آدھا چلو میں ایک جملہ اور چپڑ دھا میں لکھواری بسم اللہ گرہا دین دی رہی ہے زہران لوٹین دی رہی ہے قرآن پڑ دی رہی ہے زہران جھٹلی دی رہی ہے یاد ہے کوئی گواہ نہیں دے بی بی حسن نو بیج کی دن شیعہ دائیاں گواہ دیتی ہے علی جیسے امام گواہ دیتی ہے اور سارے جو ڈلائے گئے نے یاد ہے کوئی پیو دا لکھی گئی دے اور جہاں پورا لیوں میں نو معاف گیا ہے اے ذرے ذرے لگ کر کے زمین دے ساڑھ چھوڑا ہے حسن چھوڑا لگ گئے نے دائیاں چھوڑا گئی ہے اس کو جو لکھنا شروع کی دے اس ویلے زہرہ دے مہڑا ہے اے لوگیاں دیئے میرے پتر مارے گئے
मेरी निभोसी मेरी जैना बाजार ना रोला ए नाने दे रोजे दे आज रात मेरे भरी है इस बाबे दे सामने उच्चा कुरान गिराना पड़े लाना दुलाए आला गाँव में जालिमीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा यामुरु बिल अदल वल इहसान कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अल कुरान मा अली व अली मा अल कुरान दुआ है कि मालिकी कैनात बिरादरान दे सफे मातम विच है मालिक अपने दरबार विच कबूल फरमाए जितने कदम चल के आए वो खालक दौड़े हर कदम से गुनाह माफ फरमाए इस जिक्र का सदका मैं रहमान खालिक जितने आए बैठे मैं नहीं जानता तमाम दे दिली जज मकसद पूरे फरमा शरे शैतान शरे हासदीन तो बचा आमीना की करो दाड़े मिजाज में बेहतर नहीं जानता कुछ ऐसिया दुआई कुछ ऐसे गुना जड़े बैतुल्ला दे सैन विच माफ नहीं होंगे जिक्र हुसैन विच माफ हो गए कुछ ऐसिया दुआई जड़ी उस जात कबूल नहीं होंगे ये बड़ा लजपाल घराना शिया शर्त है जिन्हों की सिफारिश कर छुड़े नो अपनी तकदीर बदल देंदा है इन्हों की सिफारिश नो रद्द नहीं करता मेरा रहमान खालिक मेरा करीम अल्लाह इस नाजिक दौर इस कौम इतफाक इतिहाद अता फरमा दुश्मन दे शर तो महफूज फरमा मेरा करीम खालिक वाजबात अदा करन दी तौफीक अता फरमा मेरा रहमान खालिक जिवें इस दुनिया से मोहब्बत अली मोहब्बत हुसैन नसीब फरमाई कबर और रोज़े माशर भी नसीब फरमा अपनी और मेरी दुआ की कबूलियत वास्ते एक मिल के सलवात करो जद नाराज न हो जिते बजुर्ग बैठे ने पिछले उठ के इतने आवन जगह खाली पी है जितना मैं टाइम इजाजत दे सी ते इतना मैं जनाब न सबक सुना ऐसा सलवात पढ़ दे आओ जो आ नगे आ जाओ चलो बजुर्ग बैठे रहो तो जो है मेरे पास सारे बुजुर्गान दोस्तान की अरद गर्दराना जो शिया मजहब की बुनियाद या कुरान है या चौदह का फरमान है फिर आख देना शिया मजहब की बुनियाद या कुरान है या चौदह का फरमान है इस मिंबर पाक से या कुरान होना चाहिए या चौदह का फरमान होना चाहिए क्योंकि आजादारी सैयद शुहादा एक अजीम नेहमत है एक अजीम दर्स है आजादारी सैयद शुहादा हर जात दिन हर गल का पता न लग सी इतना कीमती दर्स है जिस जात हलाल का भी पता लगता है हराम का भी पता लगता है हक का भी पता लगता है बातिल का भी पता लगता है पता उदा लग सी जद तेरे मिंबर ते या कुरान हो सी या चौदह का फरमान हो सी करीम खालिक ने अपनी लारा भी किताब इरशाद फरमाया तो जो है ना मेरे पास इन अल्लाह यहमरु बिल अदल वल एहसान करीम खालिक ने इस आयत के अंदर दो हुक्म दिते ना कितने दो हुक्म दिते जो अदल करो और एहसान करो किसी दे नाल धोखा ना करो किसी दे नाल फराड ना लाओ किसी दे सामने झूठ ना बोलो तो जो है ना हो सके ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाले दुआद अली यूं वली अल्लाह पढ़ने वाले नाल अदल करो और एहसान करो
इस पूरी कायनात का मुताला कर ले, पूरी कायनात के अंदर दोस्तों बुजुर्गो नजर भवा लो, तफसीरा पढ़ लो, किताबों का मुताला कर लो। एक ऐसी हस्ती हो गुजरी है जिड़ी अदल से भी कायम रही है, एहसान से भी कायम रही है, जिसका नाम है अली इब्ने अबी तालिब। अदल से भी कायम रही और एहसान से भी कायम रही है, उसका नाम है अली इब्ने अबी तालिब। अदल इन कीता है जो कियामत तक मिसाल पे मिलती है, और एहसान इस तरह कीते न जो कियामत तक एक मिसाल मिलती रहसे। शिया सुनियो, ए अलगैद दा घराना ना होवे आना, लोगों नू ना अदल दा पता होया ना एहसान दा पता होया। एहसान करके दसिया है जो एहसान इस तरह कराए, अदल करके दसाया है जो अदल कराया है ता इस तरह कराया है। अदल करया है ते इस तरह करया है, और एहसान करया है ते इस तरह करया है। मत्ता किसे मोमन बिरादी खिदमत कीती खला होवे, उस दाते मुश्किल वक्त कढ़े होया होवे, ते वत गली कूचे बाजार दोस्तां दे सामने रिश्तेदारां दे सामने उसका ऐलान न करे। मासूम फरमाते हैं जो सज्जे हाथ नाल देवे खब्बे न पता ही ना लगे, सज्जे हाथ नाल देवे और खब्बे हाथ नो पता ना लगे। इन्हें जो गले कूचियां चिलान वध करें तो होवे, जा दोस्तों को बह के रिश्तेदारों को बह के गल मेरी पसंद आती पी जो कोई होर मैं शुरू करा जी। अमत लोगन दसता वादा होवे जो फुला बंदे दी मैं इतनी खिदमत की थी, चाहे दोस्त है चाहे रिश्तेदार है, सवाब होंदे ही उसका है जिसका किसे न दसिया ना जावे। मासूम फरमाते हैं अव्वलो मैं युद्ध खलो फिनार, जड़ा सब तो पहले बंदा जहन्नम विच वैसी हो गैरे आदिल हो से। तो जो फरमाते भी हो ना, जड़ा सब तो पहले बंदा जहन्नम में जाएगा ओ गैरे आदिल हो सी। असा तो उसनु आदिल समझते हैं जेड़े घर दे अंदर बिलादरी दे अंदर दारिया ते बह के इलाके विच एक मशहूर है परहे वाला बंदा जो इंसाफ बड़ा करदा है। गल मेरी दी समझ आंदी पे, जो इंसाफ बड़ा अच्छा करता है इस विच बड़ी अदालत पाई वैंदी है। ए नहीं पता एक घर गरीब है एक अमीर है, एक कुल दौलत चंगी है ज्यादती गरीब दे नाल है, उसने उदो चंगी जई चा पी ली है रिश्वत लन ली है। थोड़े बंदा मेरे घर मेरी गल समझे, ते फैसला उस दे हक विच कर दिता है। ये दुनिया दियां अदालतां एदी मशहूरी किसे बंदी दी होवे ए दुनिया वास्ते है जागे अल्लाह वास्ते, जेड़ा करीम खालक दे दरबार दे विच अदालत तस्लीम होनी है ओ होनी है जो अपने वाजबात नो अदा करेंदो या नजर आवे और हराम कम तो बचदा हो या ना। तो जो है मेरे पास अपना फरीजा अदा करे और हराम काम तो बचिया रहे। अक्सर आदराना जो अली दा ओ है शिया है,
ओही अली दा मोहिबा है, ओही अली दा पक्का मन्ना नाला है। तो जो है मेरे पास जेड़ा अपने वाजबात नु अदा करे और हराम काम तू बचिया रहे, वह दुनिया दी जेड़ी कुर्सी है उस ते बवे, फिर वो अदालत करे चाहे जेड़े महकमे दे विच है, पुलिस है, पटवारी है, तो जो है ना मेरे पास चाहे जज लग गया है, चाहे वकील लग गया है, चाहे करीम खालिक ने उस दे हाथ दे विच मिंबर दिता है, ए मिंबर उस दे कोल आ गए। मैं पहले आके थोड़े मैं मिजाज बेहतर नहीं जानता, ए मिंबर उस बंदे दे कोल आए, फिर उस नु अदालत करनी चाहिदी है, ऐसी अदालत जेड़ी तौहीद नु भी पसंद होवे, जेड़ी रिसालत नु भी पसंद होवे, जेड़ी अली इब्ने अबी तालिब नु भी पसंद होवे। इन्हें जो मिंबर ते बह के तौहीद नाल खियानता करदा वदा होवे, रिसालत नाल खियानता करदा वदा होए, और विलायत अली इब्ने अबी तालिब नाल खियानता करदा वदा होए, उसनु चाहिदा जो करीम खालिक ने उसनु इहो जई नेहमत अदा फरमाइए, फिर मिंबर ते बह के उस बंदे तौहीद नाल खियानत नहीं करनी चाहिए, उस बंदे रिसालत नाल खयानत नहीं करनी चाहिदी, और विलायत अली इब्ने अबी तालिब नाल खयानत सिर तो मेरे नाल हलेंदे आ जा, उस नु खयानत नहीं करनी चाहिदी। अल्लाह जाने तेरे इलाके दा केड़ा माहौल है, सानू तां हर शाय खा गई है, लफ्ज़े विलायत फकत लफ्ज़े विला आखना लोगों ने लख लख रुपया देना शुरू कर दिता है, नाराज तो नहीं होते पे तुसा, लोगों ने इतने पैसे देने शुरू कर देते, लोगों ने पता ही नहीं जो लफ्ज़े विला दा माहना किया है, जो लफ्ज़े विला आदे किस जड़ा मिंबर से आवड़, मिंबर की कुछ जिम्मेदारी है, कुछ साड़ी जिम्मेदारी है, कुछ बढ़ावन आलियां दी जिम्मेदारी है, तो जो है मेरे पास और इतना पैसा जो खर्च कर छोड़े दो, ये 28 सफर वास्ते हो सकता बिरादरान ने पूरा साल तैयारी की थी होए, पूरा साल इस एक दिन दी आजादारी है, सैयद शोहदा दे कान वह तुसो कितने लोग बड़े बड़े कीमती वक्त काट के आजादारी है सैयद शोहदार दिते ने, अपनी दुकाना बंद करके कारोबार बंद करके आजादारी है सैयद शोहदा ते आयो, पर नाले ते वाजिब है जो ऐसी चीज भी बयान करे इस मिंबर ते बह के अदालत करे जेड़ी उसकी जिंदगी तो कीमती होवे, जो है ना बजुर्गो वो केड़ी कीमती है, या अल्लाह का कुरान है या चौदह का फरमान है, दे दो मैं अच्छा अल्लाह तेरी आजादारी की बड़ी कीमत है, तो जो है मेरे पास बड़ी कीमत है तेरी आजादारी है सैयद शोहदा दी, अगर इस तो सा फायदा उठावना चाहिए है तो, नहीं तो वरना आ जा बचे दी और कोई चीज तन बची नहीं, अगर तेरे मेरे अंदर मकसद ये हुसैन नहीं तो फिर आवना जावना है आजादारी का फायदा कोई नाराज तो नहीं होते, फकत आ जाना रख मकसद हुसैन नु समझ के आजादारी ये सैयद शोहदा ते आया था, जड़ा मकसद इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मदीने तो लैके करबला तक, फिर करबला तो लैके शाम तक जड़ा मकसद इमाम सज्जाद दा है वो ही तेरा ता मेरा होना चाहिए। मैं पहले अर्ज कीता है अगर सही मानिया भी तेरी मेरी आजादारी है सैयद शोहदा है, इस इबादत का कोई इबादत मुकाबला ही नहीं कर सकती, अगर वो हजादारी जिसते बारवा इमाम राजी है, वो हजादारी जिसते खुद इमाम हुसैन राजी है ना, तो जो है ना मेरे पास
फिर तेरे आवन का भी फायदा है, फिर तेरे बहन का भी फायदा है, फिर तेरे रोवन का भी फायदा है। कि सोचिए अगर सही आदादारी है सैयद शुहदा होए, पढ़ा नाला ठीक पढ़े और सुना नाले ठीक सुना नाले आउन, फिर ए खलूस दे नाले इतना रो पिया न जो मच्छर दा पर गिल्ला हो गया तेरे ते जन्नत वाजिब हो गई, तेरे ते जन्नत वाजिब हो गई। कोई बंदा है ना इमाम सादिक अलैहि सलातो व सलाम दे कोल, एक सलावत पढ़ लियो ना हजरत इजाजत है। इमाम ने पूछे कि अपने इलाके दे अंदर आजादारी ये सैयद शुहदा दा बंदोबस्त है, क्या अपने इलाके दे अंदर आजादारी ये सैयद शुहदा दा बंदोबस्त है? आदे मौला हम अल्हम्दुलिल्लाह आजादारी ये सैयद शुहदा दा बंदोबस्त है, मातमदारी दा बंदोबस्त है। लोग आंदे न तेरे दादे मजलूम दे गम विच रोंदे आ, ए नहीं जो इमाम नु पता कोई ना, इमाम जानदे हन, इमाम ने हक दुआ दे बुलंद कीते, हक दुआ दे बुलंद कीते, एक गरम गरम हंजू ना इमाम दे रुखसारे ते आईन, इमाम ने एक दुआ फरमाई है, इमाम रोके फरमाएंदे रहम अल्लाह मन आया फी अमरना, खुदा उस बंदे ते रहमत नाजल करे, वेख मेरे पासे, खुदा उस बंदे ते रहमत नाजल करे, एने जो उस बंदे वास्ते जेड़ा मोमेंट कोल आया खलोता है उस तू लेके कियामत तक हर आजादार वास्ते इमाम ने दुआ फरमाई है। जो ऐसी आजादारी पढ़ा नाला पढ़ता है, सुनो नाले सुन दे और तरावन आला करवाएंगे, जिस देवे साडे अमर नो जिंदा कीता वैदा है, जिस दे अंदर साडे अमर नो जिंदा कीता वैदा है। दोस्तों बजुर्गो केड़ा अमर है, उस तो क्या मुराद है जिस दे अंदर हलाल दसिया जाए, हराम दसिया जाए, हक दसिया जाए, बातिल दसिया जाए। ऐसी आजादारी ये सैयद शुहदा अपनी आजादारी ने मामूली न समझे। हुसैन का कोई मकसद है ए मदीने चो वंजना करबला, ए नहीं जो शिराजी मजसा पढ़सी मोमिन सुन सेन जाकरीन वाइजीन पढ़सन लोग सुन सन, नो मैं तेरे को पूछता नाने दी कबर छोड़नी कोई सौखी है? माजारा दी कबर छोड़नी कोई मुश्किल है? हसन भिरा दी कबर, नाने दी कबर, नाना शिया व छोटे छोटे बच्चे नाल मस्तूरात नाल, ओ मस्तूरात जड़िया नाने दी कबर ते अधरा दे वेले वैने आन, नाना शिया असा पढ़ के टुर वैने आ, तुसा सुन के रोज छुड़े दे ना, समझिया करो क्यों हुसैन ने मदीना छोड़िया है। एक और बात कर दा आपन दाजा ला, जिस दा अब्बास जैसा भेरा होवे, जिस दा अनफिया जैसे कड़ियल जुआन भेरा होवन, क्या कहीं दी जुर्रत आई जो हुसैन कोलो कोई नाने दी कबर छुड़ावे आ, ना शिया कहीं दी जुर्रत नहीं जो कोई हुसैन कोलो नाने दी कबर छुड़ा गया। मैं खुद किताबे जुमला पढ़ता पिया, जदा अली दे पुत्र गली च आंदे पे होवे ना, हाना इतनी शुजाहत आई अली दिया पुत्रा वेच लोग रस्ता बदल दे दे हा, लोग रस्ता बदल दे दे। पूछिए ना बेरा अनफिया है भाई क्यों मदीना छोड़ रहे हो, किसी दी जरूरत है? अस तेरे कड़ियल भेरा जवान मौजूद हाँ, तेरे को कोई माँ दी कबर छुड़ावे, कोई नाने दी कबर छुड़ावे, कोई हसन भेरा दी कबर छुड़ावे। ना शिया बहुत सारे खुतबे तू बाद इमाम ने पूरे समुंदर नुकूज च बंद की जाए, इमाम फरमाते ने इन्ना मा खराज तो ले तला ले सिला इजी उम्मती जदी रसूलुल्लाह, मैं इस वजह तू मदीना ना छोड़ रहा जो मैनू कुर्सी दा लालच है या मालो दौलत दा लालच है, ना फिर क्यों मदीना छोड़ रहे हो? रोके फरमाते हैं मैं इस वजह तू मदीना छोड़ रहा जो मेरे नाने दी उम्मत दी इस्लाह हो, नाने दी उम्मत दी
इसलाह हो जाए। बस आखिरी बात, मेरा बड़ा लंबा जहा सफर है, आगे साहब तशरीफ लाए आने, मैं तुस मेरे पास तवज्जो रखो, मैं तुस तमाम दोस्तों ते सवाल आओ बिस्मिल्लाह शाह जी सवाल करदा। यकम मुहर्रम तू लैके अज 28 सफर हो गया है मेरे पास, वेख सो तो मैं बड़े सो, यकम मुहर्रम तू लैके अज 28 सफर हो गया है। बजुर्ग बात जान देने, जड़े जवान हैं उन्होंने तो सवाल पे करे ना, मैंने एक गल का जवाब दे, क्या था मकसद हुसैन याद रखिए। सिर मेरे नाल हले सो तो मैं पढ़ सा, क्या मकसद हुसैन तैं याद रखिए ना दोस्तों, फिर मुहर्रम मनावन का कोई फायदा नहीं, फिर हजा बेशक नाराज हो जाए, आजादारी सैयद शुहादा दा मनावन का कोई फायदा नहीं। हुसैन तो नमाज पढ़ी गई तीरां दे विच, हुसैन नमाज पढ़ी गई तीरां दे विच, चाहे आखिरी नमाज भी आई शिया हुसैन ने बाजमात पढ़ी है। सहाबा चाहे पारे ते हान कोई तीर हुसैन आले पासे उन्हें बुजुर्गों आवन नहीं दिता, हुसैन पढ़ी है तीरां विच मरदा है। मैं आदराना मेरे मौला ये तेरी नमाज सौखी आई तू मर्द है, शिया जड़ी अली दीदी यारा दी रात पढ़ी है ना। मैं एक बात जो आना था पहुंचावना चाहना बड़ी जल्दी दे नाल, जड़ी यारा दी रात अली दी धी नमाज पढ़ी है बहु औखी आई, किदा पुत्रां दीआं लाशां किदा भेरावां दीआं लाशां किदा भतीजियां दीआं लाशां। मेरे सामने पढ़े लिखे लोग बैठे हो, एक बात मेरी मावां बहना भी समझे सन, चाहे मर्द नमाज पढ़े मस्तूर पढ़े तकबीरतुल इहराम तो शुरू कर दे, मैं तेरे को पूछदा अल्लाह जाने अली दी धी दी मजबूरी के लिए आई, शिया तकबीरतुल इहराम तो नहीं अली दी धी दुआ तो नमाज शुरू के दिए। रो के फरमाए दे मेरे मालिक तेरा दीन ते आदा है, जो मस्तूर दा एक वाल नंगा होवे नमाज नहीं होंदी, मेरी मजबूरी जो मेरी चादर शाम दे पदमाश अल्लाह करे। मैं जो आना अगला लफ्ज समझा लवा, जिहड़ी इमाम हुसैन की आखिरी वसीयत आई, जितना मैंने टाइम इजाजत पे देंदा है, जिहड़ी इमाम हुसैन की आखिरी वसीयत आई ना, पढ़े लिखे लोग बैठे हो, जद मौला मैदान करबला आले पासे जा रहे हैं ना, अपनी ज़ैनब बहन नु बुलाया है, सर ते बोसा दिता है, रो के फरमाया ना ज़ैनब बहन मैं नमाज़े तहज्जुद विच ना भूल भूल। इमाम जान दे आने इमाम दी धीए इमाम दी फुफी है आलमा गैरे मुआलमा दी दिए फरीजत कजा होना कोई नहीं, चाहे उठ दी को हार दे होई किया मैंने माफ कराए, और नमाज पढ़ ना पढ़ तेरी अपनी मर्जी है, करबला तू लेके शाम तक जिया, चाहे उठ दी को हार दे आई हाथ फसे गर्दना जदा मुअज्जिन आ गया अल्लाह हू अकबर अपनी पेशानी उठ दी को हार दे मार देना रो गया दे इसे वास्ते कड़ियां पाई खड़ियां। बिस्मिल्लाह करा बस एक और नमाज का जिक्र एक वैन अल्लाह तेनू सलाम मैं लख वर याद अल्लाह तेनू सलामत रखे जिंदान शाम दे विच जवान मेरी बात समझ आए जिंदान शाम दे विच मेरी आलिया सैन बह के नमाज पे पढ़ दे बह के ना मेरी आलिया सैन बुजुर्गों नमाज पे पढ़ दे। इमाम सजाद ने पूछा पुप्पी अम्मा खड़ के नमाज पढ़ना ज्यादा फजीलत है, लफ्ज मेरा समझिए ही नहीं, खड़ के नमाज पढ़ना ज्यादा फजीलत है, रज रुनी अली दी वड्डी दी रोगे फरमाना सजाद इना मसला तो ज़ैनब डाडी वाकिफ है, ए मसले ज़ैनब जानदी है, लेकिन करबला तू लाए के शाम ताई कहवेले मैं अकबर दा कातिल मरेंदा कहवेले गाली दा कातिल मैं बिस्मिल्लाह करा मैं लख रे यादा इतना लोग अली दिया पुत्रां ने नहीं मारिया जवानो
जितना अली दिया धीया न मारिया ने तेरी तो जो है नहीं जदा शाम दिया कैदा ने भागे अली दीदी वतन ते वली है ना दी जितनी सितम रसीदा होवे ना अपने वेड़े रवे ना जदा पेके वेड़े आवे बाबा पुछसी अकेसी ठीक ठाक रही हां बेरा पुछसी अकेसी कोई तकलीफ नहीं हुई शिया जदा मां मिल पौसना वत इलाय दलाए के बासी मान सारे दुख सुनाई सी रोके अकेसी अम्मा मेरन बहु ज्यादतियां की दिया ने बिस्मिल्लाह जरा मैनु बहु तकलीफा दीतिया ने मैं तेरे कोलो पुछदा जदा शाम दियां कायदा ने बा अली दी धी वतन ते आईए मां ते हाय कोई ना मां दी कब्र ते लगी आईए बैठी नहीं जान पईए शिया जनी नहीं इन सुती गई जे छोटे बच्चे मावा कोल समदेन कब्र को आना ला गया दी अम्मा कब्र चू बहरा अम्मा ते को एक ताजिया ना लगा कब्र ताई रोनी गई आ मेरी कांड वेख कै वेले अकबर दा कातिल मारे बिस्मिल्लाह कर बिस्मिल्लाह कर बस एक मैन ज्यादा नहीं नाराज न हो कुछ ऐसे मौके न कुछ ऐसे मौके न शिया जिस जाते सजा दी परेशानी ते मौत दी जर्दी आई है ते अली दी धी दलासा देता है चंद मिनट मेरे पास वेखे परेशानी ते मौत दी जर्दी आई है ते अली दी धी दिलासा देता है पहला वो मौका है जदा शिमर खेमे जाए ना माफ करया किसी दा दिल दुखे तां इस अपना निजस हाथ ज़ैनब दे बुरके च रखिया उलमा फरमाते ने आप तो छिगेदा अली दी धी आप तो छिगेदी आई आदि आई ना ला मेरी मां दा जनाजा हाजरा बिस्मिल्लाह कर मैं लख वरिया मैं लख बारे आदा जदा चादर लह गई है ना पढ़ मकतल दिया किताबा ते को पता लगे जदा बुरका लह गई है ना शिया माफ करे आए इस डिठ है ज़ैनब दे कान विच को शोर है तेरा कोई लोहे दा जिगर दा नहीं ना इस हाथ वधाया है मैं को शोर उतारा उस वेले रोंदी रोंदी जमीन ते जान गई है आदी आई मैनू हाथ ना लावे मेरी मां दा जनाजा आदरा बिस्मिल्लाह करो अपना बुरका भूल गया अपना पर्दा भूल गया जामपुर वाले हो सजाद नु हाना ला गया दिए सजाद बचड़ा तू करबला मरण ते आ गया मेरे नाल शाम गई वणना है एक उस वेले बस मु कहंदा पिया एक उस वेले मौत दी जर्दी आई आई जदा खलोते उठ तू अली दी धी मक्तल विच झण पई है मैं बिस्मिल्लाह करा त्रै सवार सज्जे रुखसार दे बार झड़े ने पहला अलमाला सरकार दूसरा खुद इमामे हुसैन जिस दे मुतलक बारवें इमाम ज़ियारत नाइज फरमाते मेरा ऊ दादे ते सलाम जड़ा बजदे होए घोड़े तू सज्जे रुखसार दे बार झड़िया शिया अली दे पोतरान ए घोड़िया ते चढ़ना भी जानते हान लाना भी जानते हान ए तानवी दे दिन झड़े न जड़े यारां दी दोपहर नु सवार झड़े ओ अली दा पोतर ना है अली दी धी ए हाथ पसे गर्दन बजे होया है आदि आई मैं शाम पई वेदिया बिस्मिल्लाह कर अल्लाह तैनू सलामत रखे वत उस वेले मौत दी जर्दी आई आई शिया जदा भुफी न बदमाशा विच झड़दा डिठा मैं पढ़ छोड़िया तो सुन छोड़िया जितने शाम दे जवार बैठे हो जड़ा हो दरवाजा वेखायो जिस दरवाजे दी अली दी धी 15 बांगा सोनी है बिस्मिल्लाह करा मैं बिस्मिल्लाह करा और करो शिराजी ते सवाल त्रै दिन क्यों रुकी रही है एक वेले आवाज दी आई अज बाजार नहीं सजे कई वेले आवाज आई अज नगरा हाल नहीं आए और जामपुर हाले और तीसरे दिन आडर आए अली दिया धीया पैदल टुरदिया हावन इदो सजाद रुन्ना है जो ज़ैना बड़ी ठहर हकल मार गया जना बचड़ा सजाद क्यों भगा रोना है
फरमा देना फूफी अम्मा लिखियो आया है ज़ैनब पैदल टूरदी आवे तेरा कोई लोहे दा जिगर दा नहीं अली दी धीरो ग्यारी है बजड़ा सजाद ए टुरना मैं रोंदा तू वे बिस्मिल्लाह करा दारैन कुर्बान कर छोड़ा ए पहला कदम बाजार विच आए आदि आइयो अन्नास लोगो मैं ज़ैनब ए लोगो मेरा नाना मोहम्मद ए लोगो मेरी माँ दा नाम ज़हरा है जेड़े अच्छा ताई नहीं हो सके शिराजी उना दी आँख ज़्यादा मैंने नहीं आदि आई चादर देवो आशिया ज़ैनब चादर मांग दी आए याद आए पत्थर मारो बाही दिया बहनी आ गई है ओ जा पुराने ओ गए मेरे अली दिया दिया बिस्मिल्लाह कर हाथ ना जोड़ मैं लख रहे आदा कहे मिले अली दिया दिया उस दीवार नाल कहे मिले उस दीवार नाल मैं तेरे को पुछदा ए छत तो कोई शाया वे हाथ नाल झल्ली भरी ओ जा पुरा ले ओ जिन्ना दे हाथ पा बंधा है पत्थर आंदा है ज़ैनब नो लगदा है पत्थर आंदा है दाहियन लगदा है पत्थर आंदा है सकीना लगदा है और सजाद वास कोई ना लगदा रोग लग्या सी काश मैं घुमा ना जाया होया ना खुफिया नाल बलार बिस्मिल्लाह करा मैं बिस्मिल्लाह करा बस आखरी कमला मैं लख बार याद आ मैं बिस्मिल्लाह करा रस्सी एक गाय माफ करया जितने सैयद बैठे हो रस्सी एक गाय कह दी तेरा और शिया पहला रस्सी दा सिरा सजा दी गर्दन विच आयो मेरे अल्लाह ओही रस्सी ज़ैनब दे गले विच आई ओही रस्सी दाइयां दे गले विच आई तेरा कोई लोहे दा जिगर दा नहीं ओही रस्सी सकीना दे गले विच आई आओ जिन्ना दियां निकियां धीआं भैणां मैनू माफ करया है कोई बीबी कद सिद्धा करके ना है तुर सकदी ओ कद सिद्धा सकीना दिया तलिया फड़ी मेरी है आदि आई सचार कद झिका कर मेरा गला घुटना